आज मेरे पास सैमसंग A23 5G आया है, जिसमें नेटवर्क प्रॉब्लम है, नो सर्विस आ रहा है इसमें। आज हम इसको रिपेयर करेंगे। आप देख सकते हैं जैसे कि नो सर्विस आ रहा है, देखो। हमने इसमें नेटवर्क आईसी की चेंज करी है, इसमें प्रॉब्लम थी नेटवर्क आईसी की। अब हमने रिपेयर कर दिया है, ये मैं आपको दिखाऊंगा। ये देखिए, ये होती है नेटवर्क आईसी इसकी, ये चेंज करी हमने। इसके बाद ये हमारा फ़ोन हो गया डन। तो आगे चेक करते हैं इसमें नेटवर्क आता है कि नहीं है। तो मेरा फ़ोन ऑन हुआ है।